हेलो दोस्तों, हमारे साथ में एक समस्या बहुत ज़्यादा कॉमन और बहुत ज़्यादा हो जाती है कि जब हम चलते हैं तो गाड़ी की खिड़की होती है वो बहुत ज़्यादा खटखट करती है। कभी वो करने लग जाएगी या कभी वो, तो ये बहुत सारी हमारे पास समस्या हो जाती है। और हमने कई बार ऐसा भी देखा है कि जो ड्राइवर साइड जो ये विंडो होती है, खिड़की होती है, इसके अंदर में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा ही मतलब कट कट खट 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 खट। और हम इसको मैकेनिक को दिखाएंगे, सर्विस सेंटर में दिखाएंगे, कहीं पे भी दिखाएंगे तो इसका हमें कोई सॉल्यूशन भी नहीं मिलता है। और ऐसा कुछ भी नहीं मिलता है कि वो लूज़ था, वो ये था, वो था। तो ऐसी कंडीशन में हमारे साथ में क्या हो जाता है कि वो समस्या लगातार बनी रह जाती है और हम परेशान हो जाते हैं। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिन पे आप ध्यान दें। तो सबसे पहले अब आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हमने ये रबड़ के गुटके जो कि हमने ऑनलाइन मंगाए हुए हैं, ये सिलिकॉन के आप देख पा रहे होंगे। ये सिलिकॉन के ही ये प्रेस होते हैं ऐसे। ये ऑनलाइन शायद 8-10 पेयर, सॉरी 8-10 पीस हमें मिल पाते हैं। 200-300 क्वालिटी वाइज भी होता है। तो आप ऐसे एक दो गाड़ी में ऐसे लगा लें जहाँ पे हमें ज़रूरत होती है। जैसे हमने ये यहाँ पे लगाया हुआ है, ये क्या आप देख पा रहे होंगे। ये सॉफ्टी यहाँ पे डबल टेप के साथ में आते हैं और आपको यहाँ पे हर खिड़कियों में लगा देना। जैसे हमने एक ऊपर लगाया, आपको दिखाया, ऐसे हर खिड़की में हमने। अब मैं आपको दिखाऊं, अब ये खिड़की है तो यहाँ पे भी ये जैसे रबड़ देख पा रहे होंगे, ये यहाँ पे लगता है तो हमने ये यहाँ पे लगाया हुआ है ये। तो नंबर एक तो ऐसी कंडीशन में हमारे लिए ये चीज़ें अच्छी है, इनको आप मार्केट से ऑनलाइन जैसे ही मंगा सकते हैं। दूसरी चीज़ होती है कि कई बार क्या होते हैं, ये जो आप लोग देख पा रहे होंगे तो इनके ये पेच हैं, ये नॉर्मल पेच से अलग हो जाते हैं, जो कि हमें घरों पे अवेलेबल नहीं हो पाते हैं। कि जो हमारे पेचकस होते हैं घरों पे तो हम प्लस के या माइनस के नॉर्मल से रखते हैं। तो ये भी ऐसा कुछ हो जाता है हमारे साथ में, तो ये लूज़ हो जाते हैं। या फिर इनके जो आप देख पा रहे होंगे साथ में ये वाशर रबड़ के से लगे होते हैं, ये कट जाते हैं। तो इनके लिए मैं आपको दिखाऊं कि एक तो हम घरों में ये पेचकस यूज़ करते हैं जो आप देख पा रहे होंगे, और हर घर में यही मिलेगा हमें। ये प्लस साइड हो गया, ये माइनस साइड हो गया। अब ये जैसे है तो ये हमें अपने घरों पे नहीं मिल पाते हैं। तो ऐसी कंडीशन में एक ये जो जैसे अभी मैंने ये टपारिया का लिया हुआ है, ये मल्टीपर्पज़ है ये आप देख पा रहे होंगे। इसमें मैग्नेटिक टाइप से होता है और इसके अंदर में अब ये बहुत सारे डिज़ाइन है। ये हो गए, ये बहुत सारे कट हैं, एक साइड, दो साइड और ये 3 साइड। तो ऐसे जो भी कोई है हमें ज़रूरत है तो ऐसा हमें एक मल्टीपर्पज़ भी अपने घर पे अपने पास रखना चाहिए कि अलग अलग डिज़ाइन के, अलग अलग जगह के, या जो भी हमें ज़रूरत पड़े। जैसे अब ये है तो इसकी ही बात करूँ मैं तो यहाँ पे अब ये बड़ा है। अब ये जैसे ये यहाँ पे ये फिट हो गया तो अब ये पेचकस है, अब आप देख पा रहे होंगे ये, अब हमें इसकी ज़रूरत थी यहाँ पे। तो ये अब देख पा रहे होंगे ये यहाँ पे परफेक्ट हो गया है। और अभी हमारे साथ में खिड़की को लेके ऐसी कोई समस्या नहीं है तो हम ज़्यादा छेड़खानी नहीं करेंगे। तो ये मल्टीपर्पज़ है, आप इनको ऐसे मिलते हैं ये पार्ट अलग अलग, तो हम जैसी ज़रूरत पड़े वैसे हम लगा सकते हैं। तो ये कई बार क्या होता है, जो ये रबड़ वगैरह होते हैं ये कट जाते हैं और ये नट भी लूज़ हो जाए, ऐसी कंडीशन में भी हमारी गाड़ी लगातार आवाज़ करेगी। तो ये ध्यान देने की चीज़ है। तीसरी अगली जो चीज़ होती है वो होते हैं ये रबड़, ये आप देख पा रहे होंगे। ये जो रबड़ के जो गैटीस हैं ये कई बार टूट जाते हैं या ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं। ये जैसे बॉडी से टकराएंगे तो ये खट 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 आवाज़ करेंगे, जबकि रबड़ में ऐसी कोई समस्या नहीं होती लेकिन ये आवाज़ करेंगे। तो एक ये समस्या हो जाती है, ये टूट गए तो हम इनको नए लगा लें, या ज़्यादा हार्ड हो गए, बिल्कुल बहुत पुराने हो गए तो हम इनको एजेंसी से चेंज करवा लें। एक अगली समस्या होती है गाड़ी के अंदर, तो हम जैसे ऐसे बजाएंगे गाड़ी को
अब ये खिड़की को जैसे हमने बजाया तो ऐसा कुछ हमें पार्ट नहीं हिलने लग रहा कि भाई कुछ पार्ट, अगर ऐसे मारेंगे तो अंदर कुछ बजेगा। तो हम इस पैनल को खोल के चेक कर सकते हैं, कोई नट बोल्ट कोई भी लूज़ हो उसको हम कस लें तो आवाज़ वहाँ पे ख़त्म हो जाएगी। अगली चीज़ होती है ग्रीसिंग। अब जैसे ये हो गया या फिर ये हो गया, या फिर मेन चीज़ होती है ये, आप देख पा रहे होंगे इसके ऊपर ग्रीसिंग हुई है। तो आप ग्रीसिंग वगैरह करवा के रखिए गाड़ी में, खासकर सर्विस वगैरह करवाते हैं तो आप उनको बोलें कि भाई डोर के ऊपर ग्रीस करें, तो ये आप ग्रीस करवाएं। साथ में जैसे अब ये नट बोल्ट होते हैं, ये आप देख पा रहे होंगे, ये बोल्ट वगैरह भी लूज हो जाते हैं कई बार, तो वो भी एक कंडीशन हो जाती है। तो ये बोल्ट हो गए, इनको भी आप टाइट करवा सकते हैं। एक चीज़ होती है यहाँ पे, और ख़ासकर जो ड्राइवर साइड अब आप देख पा रहे होंगे कि ये जो हैंड है ये हल्का सा कट चुका है, यहाँ से जहाँ पे मेरा अंगूठा का निशान ये कट चुका है। तो ये ड्राइवर साइड में सबसे ज़्यादा समस्या इसलिए आती है कि ड्राइवर की खिड़की सबसे ज़्यादा यूज़ होती है कि वो सबसे ज़्यादा खुलती है। तो ये क्या होता है, कुछ समय के साथ जो ये लॉक है इसकी वजह से ये कटने लग जाता है। तो इनका भी एक सॉल्यूशन है, वही है कि हम पेचकस की मदद से इसको खोल के, और सिर्फ हमें कुछ नहीं करना है, ये घुमा देना है। जैसे हम घुमा देंगे तो ये जो घसा हुआ हिस्सा होगा वो अंदर चला जाएगा और ये अंदर का पार्ट ये बाहर आ जाएगा। तो ये हमें नया फिर मिल जाता है, चेंज कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती हमें। तो हम इसको चेंज करने की बजाय हम इसको पलट लें। और साथ में ये चीज़ें हैं कि हम जो भी कोई भी छेड़खानी करें गाड़ी के साथ में या किसी से भी चेक करवाएं तो अच्छे से नट बोल्ट वगैरह टाइट करवाएं कभी भी। और ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम भी उस चीज़ को देखें कि हाँ भाई अच्छे से गाड़ी में काम किया है। और ये जो आवाज़ को लेके ये सेफ्टी पॉइंट है, ये भी आप गाड़ी में लगा सकते हैं। और कुछ भाई ऐसे होते हैं रोड नॉइस वगैरह के लिए या इंजन नॉइस से बचने के लिए गाड़ी में डैम्पिंग वगैरह भी करवा लेते हैं। हमने भी 1-2 गाड़ियों में करवाई हुई है। तो डैम्पिंग भी 4 से 5-6 हज़ार के बीच में हर गाड़ी में हो जाती है। तो डैम्पिंग भी अच्छी चीज़ है, आप लोग करवा सकते हैं। लेकिन डैम्पिंग का नुकसान सबसे बड़ा यही हो जाता है कि जब कभी गाड़ी में कोई प्रॉब्लम आती है तो हमें उस पैनल को खोलना पड़ता है। तो जो डैम्पिंग है उसको हम पाड़ना पड़ेगा, तो डैम्पिंग ख़त्म हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, या फिर वो उसमें छेद वगैरह हो जाएंगे जो कि इंसुलेशन ख़त्म बरोबर हो जाता है। तो उस जो गाड़ी में जो एक पन्नी की जो पहले ही जो दिए होती है कि लेयर इंसुलेशन जो करके देते हैं उसके साथ में आप छेड़खान ना करें, क्यों सिलिकॉन से चिपकी हुई होती है अंदर, और आपको काम करना है तो उसको उतार के आप अपना काम करें, वापस चिपका दें, तो वो सबसे अच्छा होता है। तो ज़्यादा फालतू के चक्करों में ना पड़े। जो 5-7 चीज़ें थी मेन जो हर खिड़की में हमें ध्यान रखनी चाहिए। और ड्राइवर साइड में जो ज़्यादा आवाज़ हो जाती है या जल्दी आवाज़ हो जाती है वो इसी वजह से होती है कि ये कट जाता है। तो आप इस हैंज को चेंज कर सकते हैं। और गाड़ी में अब जैसे खिड़की है तो ये मैंने कुछ समस्या मेरे साथ में थी तो हमने ऑनलाइन मंगवा के लगा लिए थे, अब आप देख पा रहे होंगे। तो ऐसे आप लोग भी कर सकते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू।